सबसे पहले क्या है भाईजान? सर पहला जनरेटर स्टार्ट करेंगे, ओपीएस चलाएंगे, चलो स्टार्ट। ये एसी चलाएंगे। ठीक वाह वाह वाह। अभी दूसरा नंबर क्या था तो भाईजान? आपके गाड़ी में सीएनजी करने डालना है, सीएनजी आप बता दो। 500 का डाल, 500 का बहुत है मीटर भाई। चेक करें। मीटर 0 है ना, हाँ ये जीरो क्योंकि लगा। आजकल चोरियां भी बहुत हो रही है ना। ज्यादा हो गया भाई, टैंकी फुल हो गया। वाह भाई वाह। मीटर चेक करो भाई, मीटर सही है, बिल्कुल सही है ना? हाँ, 2 यूनिट्स कम। और यामा स्कूटर है। हाँ भाई। वाह भाई। और कनेरिया नहीं है पानी भाई, कनेरिया। यस। वाह भाई वाह। और पानी है नहीं ऊपर टैंकी पानी में। खाता मैं सुबह से भाई, तबाही है। आपने क्या रेलगाड़ी आई है? नहीं पता नहीं। अभी सर लाइन हो रहा है। अच्छा टिकट लिया हुआ है? हाँ हाँ हो गया भाई। अच्छा चलो भाई, सिंगल हो गया। सिंगल हो गया। वाह। चलो भाई निकालो भाई, टाइम नहीं। बस इस भाई का खाली फोन नंबर मिलाओ। वाला ये ये मैं ब्रेक खोल दिया भाई, स्टेशन से निकलेगा। अच्छा अच्छा। चलो भाई निकालो। ये वाह, सर। वाह। इस मोबाइल ये चीज- इस बाइक का नंबर नहीं मिला है आपने? ये नंबर बाद में लगेगा। ये चीज हमने आज दूसरा भी लाया था। दूसरा भी हाँ, ये लाया? भी लाया हमने आज। चलो दिखाओ बाइक को, दिखाओ इस किसको बाइक देना को। है? ये इस बाइक को दिखाओ। नहीं ये वो जो कुर्सी में बैठा हुआ यार, शहजादे बाइक को भी दिखाओ। नहीं ये छोटा सा कल देख रहे हैं सर आप। हाँ देख लो देख लो देख लो। दिखाओ इस बाइक को। ये उड़ेगा ना इधर। उड़ेगा। चलो दिखा दो। छोड़ यार, क्या पॉलिश का सामान से करके। और मोबाइल नंबर बोलिए। मोबाइल नंबर लगाओ भाई। 3333 1529 22। यस सर। और बस एक नंबर कम नहीं। नेट फ्लो है भाई, आज बारिशें चल रहे हैं। हाँ। बस बस बस।